हेलो व्यूअर्स, मेरा चैनल पुन्नो बीएल। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए और हर तरह के वीडियो देखने के लिए बेल आइकन भी दबा दीजिए। तो दोस्तों, आज हम ट्रैक्टर लेके आए हैं खेती बाड़ी में। तो धान का बीज जो डालने के पहले रोटेट करते हैं, वो रोटेट करके आपको दिखा रहे हैं। तो दोस्तों, मेरे वीडियो को पूरा देखना, पूरा देखने को अगर अच्छे लगे तो लाइक और कमेंट शेयर कर दीजिए।